जी तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? सब लोग ठीक हैं जी। तो आज हम अपना बारबेक्यू का सिस्टम कर रहे हैं इधर monterrey में। तो आए आप भी इंजॉय करें। Nothing in the world could ever be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. जी तो ये हमने ये ऑनियन इस्तेमाल किया है इसकी ग्रिल्स को साफ़ करने के लिए, इसकी जो है ये जो इसको साफ़ करने के लिए। तो इसको पहले वॉश किया हमने, फिर इसको साफ़ किया है इस ऑनियन को इसके साथ। और ये ब्लैक पेपर है और ये है सॉल्ट। तो आगे देखते हैं कितना टाइम लगता है हमें इसको रेडी होने में। और ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, मैं इसको फर्स्ट टाइम ऐसा बना रहा हूँ। बाकी देखते हैं कितना टाइम लगता है और कैसा लगेगा, कैसा टेस्ट है। ठीक है गाइस, तो बाकी बताएंगे आपको कैसा लगा। देखने में तो अच्छा लग रहा है और फर्स्ट एक्सपीरियंस है। अगर अच्छा ना भी बना तो फिर भी खाना ही पड़ेगा, कोई मसला नहीं। When you shit out of luck, nobody will help if you flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. जी तो हमारा बारबेक्यू तैयार हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं, और मैं साथ में एंजॉय कर रहा हूँ मूवी अपनी। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में अपने। थैंक यू, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय। Nothing